चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना, और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना। तो दोस्तों, जब कोई प्रॉब्लम आता है तो उसका सोल्यूशन भी आता है, और टेक्नोलॉजी के मामले में अगर कोई प्रॉब्लम आए तो उसका सोल्यूशन टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड यूट्यूब चैनल पर आता है। तो दोस्तों, गूगल असिस्टेंट का इतने दिनों से जो प्रॉब्लम आ रहा था, बीप साउंड नहीं आ रहा था, तो आज की इस वीडियो में हम उस बीप साउंड को लेकर आएंगे। उस बीप साउंड वाले प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे गूगल असिस्टेंट में। तो आपके फ़ोन में भी गूगल असिस्टेंट का ये जो बीप साउंड है, ओपन या क्लोज करते समय वो साउंड आएगा। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। जो लोग जानते हैं, जिन लोगों के पास प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, वीडियो को स्किप कर सकते हैं। दोस्तों, दो चीज़ों के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर करना है। जिन लोगों के पास प्रॉब्लम हो रही है, उन लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, इसलिए इस वीडियो को शेयर करें। और दूसरा, हमें मोटिवेशन मिल जाए, इसीलिए इस वीडियो को शेयर जरूर करना है। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आता है, लाइक और कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पे अगर आप नए हो, सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस हम टॉक बाय के साथ आप लोगों के लिए लेकर आते रहते हैं। अब हम लोग ये प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि हमारे फोन में प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है नहीं हुआ है, क्योंकि हम आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं, तो हमारे फोन में भी प्रॉब्लम सॉल्व होना चाहिए। तो हम गूगल असिस्टेंट को ओपन करेंगे, होम बटन को प्रेस करके ही ओपन करेंगे। हाय, हाउ आर यू? I'm fine. You're very kind to ask, especially in these tempestuous times. ठीक है, तो आप लोगों ने देखा दोनों भी टाइम जो है साउंड आया। हमने जब ओपन किया तब भी साउंड आया, और क्लोज हुआ तब भी ये साउंड आया। तो हम मेन्यू में चलेंगे, कैसे प्रॉब्लम आप लोग सॉर्ट आउट कर सकते हो। ठीक है, मेन्यू में आप लोगों को जाना है। मेन्यू में जैसे आप जाते हो तो असिस्टेंट सेटिंग ओपन हो जाती है ना। आप जब मेन्यू में जाते हो, असिस्टेंट सेटिंग ओपन होगी। यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी सेटिंग ढूंढना है। ओपन करेंगे इसको। अब हमने एक्सेसिबिलिटी सेटिंग को ओपन कर लिया। यहाँ पर हम लोग, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलती है, ऑन माइक ओपन नोटिफिकेशन, और दूसरी सेटिंग मिलेगी माइक क्लोज नोटिफिकेशन। ये आपके बीप साउंड के लिए ही सेटअप होता है। ये डिफॉल्ट में ऑन ही है ना, लेकिन आपको इसको एक बार ऑफ करना है और दोबारा से ऑन करना है। जब आप इसको एक बार ऑन करके, मतलब ऑफ करके वापस से ऑन करोगे, तो ये बोलेगा सेटिंग अप टू डेट, है ना, सेटिंग अपडेटेड ऐसा बोलेगा। उसके बाद आपका ये जो प्रॉब्लम है ये सॉर्ट आउट हो जाएगा। आप बहुत ही अच्छे से जो है, मतलब जब भी गूगल असिस्टेंट को ओपन करोगे तब आपका माइक्रोफोन अच्छे से काम करने लगेगा। सिंपल आपको ये करना है, माइक ओपन नोटिफिकेशन स्विच ऑफ ऑन है, आपको इसको ऑफ करना है। ये माइक क्लोज नोटिफिकेशन ऑन स्विच, इसको भी ऑफ कर देना है। थोड़ा वेट करना है, एक 10-15 सेकेंड। उसके बाद आपको फिर इसको ऑन कर लेना है, दोबारा से ऑन करना है ना। ऑफ करके मत रखना, नहीं तो बजेगा ही नहीं फिर, है ना। आपको इसको ऑन कर लेना है दोबारा से, और जैसे आप इसको दोबारा से ऑन कर लोगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। गूगल असिस्टेंट अच्छे से काम करेगा, जैसे अभी हमारा कर रहा है। देखिए, हाउ आर यू? I'm good. Thank you for asking. I hope you're doing well too. If I can help with anything, just ask. ठीक है, तो आप लोगों ने देखा ये अच्छे से काम कर रहा है, टॉकबैक के साथ भी और टॉकबैक के बाद भी। देखिए, टॉकबैक को बंद करेंगे हम। अब यहाँ पर देखिए, है ना, काम कर रहा है, ये अच्छे से काम कर रहा है। दोनों भी टाइम पे काम कर रहा है। तो टॉकबैक के साथ भी काम कर रहा है, टॉकबैक के बिना भी काम करेगा। फिर से देखिए, टॉकबैक के बिना हम ऑन करके देखते हैं। ये इसने जो है अनाउंस, मतलब बीप अनाउंस हो गया इसका, है ना। ठीक है, जितनी बार ओपन करेंगे बीप साउंड आएगा। तो इस तरह से आप ये सेटअप कर सकते हो। आप भी अपने फ़ोन का जो गूगल असिस्टेंट है उसका बीप साउंड अनेबल कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आप लोग इस वीडियो को जरूर सभी के साथ शेयर करोगे, चैनल पर नए सब्सक्राइब करोगे, नोटिफिकेशन कॉल पे शेयर करोगे, टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप अबाउट पेज में आप लोग जाकर जुड़ सकते हो। techassistantflying.com वेबसाइट पर जरूर विजिट करें। मैं था जीतू राज, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।